अस्सलाम वालेकुम जी। ये देखें जी माशाल्लाह ये न्यू चिक निकला है रेड आई। अगर मेरा मोबाइल फोकस करे तो हाँ, इसकी आंखें आप देख सकते हैं, रेड आई आंखें हैं इसकी। और परों में जो है वो ब्लैक कलर का डिज़ाइन है। माशाल्लाह न्यू निकले हैं अभी अपने घर से बाहर। रेड कलर की आंखें हैं इसकी, बहुत खूबसूरत। ये 3 पीस थे, तो 2 भी जो हैं वो अपने घर में हैं और एक ये बाहर निकल आया।